हेलो दोस्तों, पाइनियर टेक चैनल में आपका स्वागत है। आज हमारा टाइपिंग का 4th डे है। अब चौथे दिन आप क्या सीखेंगे? अब देखिए, हमारा जो कीबोर्ड है एक स्टैंडर्ड कीबोर्ड है और हम होम रो सीख चुके हैं। होम रो जैसे हमारा ये बीच वाला जो है होम रो है, तो होम रो से सीख चुके हैं। होम रो में आप सीखे थे ASDF और G, सेमीकोलन LKJH। उसके बाद दूसरे दिन सीखे इसी में से मिलावट। आप हमारा पहला वीडियो, दूसरा वीडियो, तो आज हम आप तीसरा दिन का भी सीख लिया। तो आज हमारा 4th डे है। और 4th डे क्या टाइपिंग करेंगे? 4th डे देखिए, ये जो हमारा कीबोर्ड है, ये कीबोर्ड है, इसमें हम होम रो से हो गया है और अपर रो दोनों हो गया। तो आज हम लिखेंगे मिलावट। किस पे से? होम रो से और अपर रो से। ये दोनों की से हम टाइपिंग सीखेंगे आज। तो वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। वीडियो शुरू से लास्ट तक पूरा देखिएगा और अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर थोड़ा करिए, शेयर करिए, हमारे चैनल को सपोर्ट करिए आप लोग। तो देखिए, आज हम होम रो से और अपर रो से मिलावट लिखेंगे। तो होम रो पे फिंगर रखें। अब हमें लिखना है SEA। तो देखिए, ऐसे होम रो पे फिंगर रखें। अब SEA, C हो गया। फिर फी लिखना है FEE, P हो गया। फिर रैट लिखना है R, देखिए हम उंगली कैसे रख रहे हैं, T, रैट हो गया। हैट लिखना है तो HAT, हैट हो गया। होम रो पे रखें और अपर और दोनों पे चल रहा है हमारा फिंगर, तो फिर हैट हो गया। अब ट्राई लिखना है तो T, उसके बाद R, उसके बाद Y। देखिए, होम रो से फिर हमारा उंगली किस पर आ जा रहा है? अपर रो से होम पे आ जा रहा है। हिट लिखना है तो HIT, हिट हो गया। रिट लिखना है तो WRIT, रिट हो गया। रैट लिखना है RAT, रैट हो गया। हैट है तो HAT, हैट हो गया। सेट SAT, सेट हो गया। देखिए, होम रो और अपर रो दोनों से टाइप हो रहा है। DID, डिड हो गया। ALL, ऑल हो गया। KID, किड हो गया। O आपका इस पर आ रहा है और I इस पर आ रहा है और L इस पर आ रहा है, ऑयल हो गया। तो O पर किस पर आया? O, I और L, ऑयल हो जा रहा है। O फिर I और L, ऑयल हो जा रहा है। उसके बाद पोर्ट, तो P आपका इस पर आ रहा है, POT, पोर्ट हो जा रहा है। देखिए ध्यान से, POT, पोर्ट हो जा रहा है। उसके बाद इसको मन में याद करते जाइए, टॉय, TOY, टॉय हो जा रहा है। TOY, टॉय, TOY, टॉय, TOY, टॉय, ऐसे करके रिपीट करते जाइए वर्ड को। टॉय हो गया। उसके बाद ईट, तो आपका EAT, ईट, EAT, ईट, EAT, ईट। हम रिपीट कर रहे हैं, आप भी साथ साथ रिपीट करिएगा ऐसे टाइप करते समय। ईट हो जा रहा है। उसके बाद टी, चाय, चाय लिखना है आपको TEAT, देखिए टी लिखे हैं तो टी आपका TEA, टी हो जा रहा है। उसके बाद टेस्ट, तो TEST, टेस्ट हो गया। TEST, टेस्ट हो गया। TEST, टेस्ट हो गया, टेस्ट हो गया। उसके बाद सिट, तो SIT, सिट, SIT, सिट, SIT। हम रिपीट कर रहे हैं कि आप लोग भी इसको टाइप करें ऐसे रिपीट कर करके। SIT, सिट। उसके बाद R, तो देखिए ARE, आर हो गया। ARE, आर हो गया। ARE, आर हो गया। उसके बाद आउट, तो OUT, आउट, OUT, आउट। आस्क लिखना है ASK, आस्क। सिटी लिखना है, लिटिल, लाइट लिखना है लाइफ, LIFE, रॉन्ग हो गया, देखिए ऐसे करके मिटाएंगे, LIFE, लाइफ। तो L बैक स्पेस LIFE, लाइफ, LIFE, लाइफ, FE, लाइफ हो गया।
उसके बाद फुल लिखना है FULL फुल, FULL फुल, FULL फुल हो गया। आपका किस पर आ रहा है QWERT, देखिए यू इस पर आ रहा है यू। उसके बाद लॉट लिखना है तो LOT लॉट, LOT लॉट, LOT लॉट। हॉट लिखना है तो HOT हॉट, HOT हॉट, HOT हॉट। तो ये हमारा क्या था, होम रो और अपर रो से मिलकर हम अक्षर बनाए हैं। होम रो और अपर रो से मिलकर अक्षर बनाए। आज आपका कौन सा दिन है, 4th डे है। तो ये हमारा 4th डे का टाइपिंग था और इसको आप 2 घंटे तक टाइप करिए और पेज भर दीजिए कई ठे। और फॉन्ट का साइज थोड़ा छोटा करके करिएगा कि आपको ये फील ना हो कि हम बहुत ज़्यादा टाइप कर लिए हैं। पेज का साइज, फॉन्ट का साइज बड़ा कर दीजिएगा तो फट पेज भर जाएगा, तो आप सोचेंगे अरे हम तो बहुत ज़्यादा टाइप कर लिए। तो इसलिए फॉन्ट का साइज आप 14 करके करिएगा और 2 घंटे करिए कि आपका दोनों की जो होम और अपर दोनों की का वर्ड याद हो जाए। तो आपको अगर हमारा वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिए और चैनल पे नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने दोस्तों में शेयर करिए।